हेलो एवरीवन, मेरे यूट्यूब चैनल हेल्दी फिट्स में आप लोगों की स्वागत है। कि ये बदलते मौसम में खांसी जुकाम हो रही है, क्योंकि कभी गर्मी के मौसम होते हैं, कभी बारिश होती है। इसमें इसमें लोगों को ये सर्दी जुकाम हो रहती है और सर्दी जुकाम से कफ बन जाना और इन्फेक्शन हो जाना, और इन्फेक्शन होने से हमारे जो चेस्ट होता है, चेस्ट में मकस बन जाते हैं और हमारे फेफड़ों में सांस लेने में दिक्कत हो जाते हैं। और इसके लिए हम एक ऐसे नुस्खे लेकर आए हैं जिसके इस्तेमाल से आपके ये छाती में बसे बलगम और फेफड़े में हुए इन्फेक्शन से आपको राहत मिल सकते हैं और हमारे जितने उस मकस को क्लियर कर देते हैं। इसके लिए हम लेते हैं ये एक पान के पत्ते लेंगे और इस पान के पत्ते में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज होने से हमारे थ्रोट को हमारे जो थ्रोट होता है उससे जो मकस बन रहे हैं उससे क्लियर कर देते हैं और हमारे सर्दी जुकाम को अच्छी बनाने में बहुत मदद करते हैं। ये तुलसी के पत्ते हमारे काउथ कोल्ड के लिए बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी एंटी मैक्रोबियल प्रॉपर्टीज पाया जाता है, जिससे हमारे गर्दनों में होने वाले इन्फ्लामेशन को दूर करते हैं और हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को अच्छी बनाते हैं। जो हमारे रेस्पिरेटरी में जो घर के आवाज़ आते हैं उससे भी अच्छी बनाते हैं और इसके सेवन से हमारे इम्यून सिस्टम को अच्छी बनाते हैं और काउथ फ्लू जो सिम्टम्स है वो सिम्टम्स को रोक देते हैं। चलते हैं अब हम इसके बनाने के लिए हम यहाँ पर एक गिलास पानी लेंगे और इसमें डालेंगे ये तुलसी के पत्ते डालेंगे और ये पान के पत्ते हैं जिसके हम अच्छी तरह से धो के रखे हैं। इसके हम टुकड़ों में काट लेंगे, क्योंकि ये बड़ा पत्ते हैं इसीलिए इसके टुकड़ा में काटने पड़ेगा और इसके काट के 5 मिनट तक इसके बॉयल कर देना पड़ेगा। अब चलते हैं बॉयल करने के लिए। इसके मीठा करने के लिए हम इसमें शक्कर डाल रहे हैं और इसके पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। अब ये पक चुकी है। अब हम इसके छान लेंगे इस कढ़े के। देखिए आधी हो गई है और इसमें हम शक्कर मिलाए हैं। अगर आप शुगर के मरीज़ हैं तो ऐसे खा सकते हैं और इसमें हम शक्कर मिलाए हैं और शक्कर आप नहीं मिलाना चाहते हैं तो इसे थोड़ा ठंडा करके शहद डालकर खा लेना। ये दिन में एक बार खा लेना और जब भी तकलीफ़ हो आपको बहुत तकलीफ़ हो तभी आप खा सकते हैं। और इसके 5 से 7 दिन लेने से आपके गले में इन्फेक्शन और मकस जो नज़ला है जुकाम है ये सब से आप राहत पा सकते हैं। इसके घुट करके पी लेना है। मेरे वीडियो कैसे लगे, अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना और कमेंट कर देना। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देना और ऑल में प्रेस कर देना, ताकि हम ऐसे वीडियो बनाएंगे तो सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे। थैंक यू।